बार टेल्ड गोडवीट बर्ड ये सिर्फ पक्षी नहीं बल्कि एक सफर गाड़ी भी है। लेकिन क्यों? क्योंकि ये पक्षी को सफर करने का इतना शौक है कि इसने एक बार हद करके मात्र 11 दिनों में 13,560 किलोमीटर का सफर तय किया। और साइंटिस्ट ने इस बात को कंफर्म करने के लिए इसमें एक चिप लगाया था, जिससे ये बात पूरी दुनिया को पता चल गई। और ये बर्ड पूरे 90 किलोमीटर की स्पीड से उड़ता है। वैज्ञानिक भाषा में इसका नाम लिमोसा लेपोनिका है और ये सबसे ज्यादा शौक सफर करने का रखता है।